प्यारे बच्चों असलाम अलेकुम यूपियस नोवपुरा कलास पांच में सब्जेक्ट उर्दू मुदू है हवा प्यारे बच्चों हम हवा के बारे में पड़ रहे हैं पेड नुमर 64 है हमने पहले पड़ा था कि हवा पड़ रहे थे हवा जो है हमारे जिसम में रोजाना तक्रिवर एक किलो क्राम आक्सिजन जजब होती है आक्सिजन के एक हासीद यह है कि खुद नहीं जलती लेकं चीज़ों को जलने में मदद देती है आज हम पढ़ेंगे सांस लेने के लिए हवा का साफ होना नहीं जरूरी है पहरे बच्चों जब हम सांस लेते हैं उस में कि लिए हवा का होना बहुत जरूरी है साफ हवा का होना बहुत जरूर्य है आलूदा हवा सेथ के लिए मुझेद है वो सेथ के लिए । वो सेथ को नुकसान पहुचाती है। हवा को अलूदगी से बचाने के की तरीके हैं। हम जानते हैं कि पेड़ पोदे हवा को साफ रखने में मदद देते हैं। हमें यह पता है जो अलूदा हवा होती है गंदी होती है उसको साफ करने में पेड़ पोदे जहें वो उसके करते हैं इसलिए पेड़ पोदों की हवाज़त करना और ने द्रखत लगाना बहुत जरूरी है वह इसलिए हमें चाहिए कि पेड़ पोदों की हवाज़त करना चाहिए उनको जायदा नहीं काटना चाहिए और हर साल ने ने द्रखत लगाने चाहिए हर एक कुछ चाहिए हर सा दो, तीन, तीन, चार, चार ने दरखत लगाने चाहिए ताकि पेड़ों का कमी न हो अगर एक पेड़ हम काड़ते हैं उसके जग़ा हमें पांच पेड़ लगाने चाहिए दस पेड़ लगाने चाहिए इस तरह मختلف قسم की गाड़ियों, बसों, मोटरों वगारा से जो दूहा निकलता है, उससे भी हवा अलुदा हो जाती है हम देखते हैं कि सैकों गाड़ीयों दिनकुछ चलती हैं बसें चलती हैं, मोटर गाड़ीयों चलती हैं बहुत जादा चलती हैं उसे जो दूआ निकलता है खरज होता है उससे भी हवा अलूदा हो जाती है। हमें चाहिए कि ऐसी गाड़ियों की जांच परताल कराते रहें जो ज़्यदा दूआ खरज करती हों। हमें गाड़ियों के हमेशा मिस्तरी के पास ले जाना है जिनके परताल जाते हैं जो गंदा दूआ छोड़ती हैं उनकी जांच परताल करानी बहुत जरूरी है ताकि वो ज़्यदा गंदा दूआ न छोड़ें। कारहानों में भी ऐसे इंधन के इस्तमाल किया जाना चाहिए जिससे कम heavier depth निकलता है। जो कारहाने चलते को भी साफ सुथरा रहना चाहिए इस तरह हम हवा को बड़ी हद तक बड़ी हद तक अलूदा होने से बचा सकते हैं बेशक हवा इनसानी जिन्गी की बका के लिए इतने ही जरूरी है जितना के पानी जो हवा है यह हमारे जिन्गी के लिए बहुत जरूरी है जितनी यह जरू लगाने चाहिए ताकि हवा को अलूदा होने से बचाया जास सके यह तक हमारा आज का सबक बाकिवास सलाम